दोस्तों ये लड़की अपनी बेटी के साथ जंगल में घूमने के लिए गई थी। तभी उसे पता ही नहीं चलता है और अपने वह घर से बहुत ही दूर तक जंगल में चली जाती है। फिर लड़की जैसे ही घर जाने को सोचती है तो वह घर भी नहीं जा पाती है और शाम भी होने वाला था। इसलिए लड़की रात गुजारने के लिए एक छोटा सा घर बनाने लगी और यह लड़की काफी संघर्ष करती है। फिर इस लड़की का घर बनने वाला, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा मैं राम से विनती करता हूँ तेरा हर मनोकामना पूरा होगा। बस तू इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट में जय श्री राम लिखना न भूलना। तो घर बनकर तैयार हो जाता है।